ना किसी की बराबरी करनी है, ना किसी से आगे जाना है। बस कुछ सपने देखे हैं मैंने, उन्हें हकीकत बनाना है। मुझे किसी की लाइन में नहीं खड़ा होना, मुझे खुद अपनी लाइन खींचनी है। ना किसी को कुछ दिखाना है, ना किसी को कुछ साबित करना है। जो आग मेरे अंदर चल रही है उसे सच करना है। जो सपने नींद तोड़ देते हैं, जो चैन छीन लेते हैं, उन्हें बस सोचना नहीं है, उन्हें जिंदा करना है। अब चाहे वक्त लगे, चाहे लोग हंसें, चाहे मैं अकेला हो जाऊं, पर मैं रुकूंगा नहीं, क्योंकि इस बार दुनिया को नहीं, मुझे अपने अंदर की आवाज़ को जवाब देना है। इसलिए याद रखना, ना शोर मचाना है, ना भीड़ इकट्ठी करनी है। बस खामोशी से इतना काम करना है कि सपने हकीकत बन के खुद बोल पड़े। थैंक यू।